ਜੀ ਮਲੱਠੀ ਮਲੱਠੀ इसदा क्या करसी असी ऐसा ज़्यादा जब हथौड़ी नाल भनसा भन के जनाब अली तो फिर ऐसा पानी ही छटता। देख सकते हैं जी मलट्ठी इससे अभी हमने इसमें पीसना है। ये वो पापा जी हमें तैयार करके दे रहे हैं। ये खांसी के लिए बहुत ज़बरदस्त सिरप बनाएंगे। डॉक्टर के पास आप नहीं जाना, डॉक्टर बल्कि आपसे पूछेगा ये क्या आपने बनाया जी, हम कहेंगे हमें बाबा जी ने बताया है। ठीक जी मलट्ठी मलट्ठी इसदा क्या करसी असी ऐसा ज़्यादा जब हथौड़ी नाल भनसा भन के जनाब अली तो फिर ऐसा पानी ही छटता। फिर चंगी देर इसमें जूस निकलती। ठीक है। हाँ फिर जूस जैसे निकल सी फिर उसी बर्तन में टिका रहा सी जूस। जैसे फिर दोबारा ज़रूरत हो सी फिर ऐसा थोड़ा जा गर्म कर सा फिर थोड़ा जा कट गंदा जेड़ा मतलब जिस बंदे तकलीफ है खांसी में उस मतलब खांसी से तो बहुत ज़बरदस्त नुस्खा है ना ये बहुत ज़बरदस्त जी यकीन स्टिल मैं भी यूज़ किया है। मन बड़ा फाका देता है इसमें। तो इसी जोर की चीज़ शामिल उसी तो जनाब अली और कलवंजी बस कलवंजी ते जस्ट मलट्ठी ये दो चीज़ां। ओके चलो इंशाअल्लाह बढ़ाओ साथ ऐसे तक नहीं आता किस तरह बढ़ा सो फिर आज असी है इतनी बढ़ा सा है इतनी एक कितनी खुराक ऐसे तैयार हो जाती है ऑलमोस्ट बोतल एक बनो ऐसी 1.5 लीटर वाली नहीं इतनी ज़्यादा बढ़ानी नहीं ना। अच्छा आप बढ़ाने वाले नज़ारों के किसी को बढ़वानी है। चलो चलो ठीक है जिस तरह भी है बढ़ा लो। तिचकिच पानी से ले आए हैं पानी दिया तिचकिच नमाज पढ़ के साथ दे जरा ना फूटना। ठीक है मैं डाल दूँ। ओके ये मलट्ठी हमने ले लिए देख सकते हैं जी मलट्ठी इससे अभी हमने इसमें पीसना है। अच्छा पीस के अंदर शामिल करेंगे जी। ये पापा जी हमें तैयार करके दे रहे हैं। ये खांसी के लिए बहुत ज़बरदस्त सिरप बनाएंगे और ये काफ़ी मुफीद है। ये आप नोट कर लें बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। मदरसा में आकर उसी को जरा कोटा एक तो मंजी जेड़ी है ना जी वैसे भी अगर तुसी आए थोड़ा जिहा कदीर पा के खाओ तो बेहतरीन चीज़ है ज़बरदस्त। क्योंकि कुरान दे विच ऐसा जिक्र है कि यार एक मौत हमें मोड़ सकती तो बाकी हर तकलीफ हम मोड़ सकती। कोई शक नहीं कोई शक नहीं जी। इतना पीसना है ज़्यादा नहीं पाउडर बनना शुरू हो जाए। ये देखिए मैं ये चीज़ बस ठीक है बस ये बस ठीक है। ओके हो गया। ये भी हम इसको ये जिधर इसे बॉयल हो जाएगा ये पानी तो उसके बाद फिर भी हम इसे ऐड करते हैं। तो ये है जी मलट्ठी को हमने पीस लिया फिर पानी उबल जाएगा। अजान हो गई है अजान हो रही है जी। बस फिर मेरा वुज़ू है ना जी तो मैं ऐसे ही पढ़ लो चाहे नमाज में देना नहीं। अच्छा जी पापा जी नमाज पढ़ रहे हैं जी नमाज पढ़ लें जी। पानी बस ये बॉयल हो रहा है तो इंशाअल्लाह इसके बाद आगे फर्दर जो प्रोसेस है वो दिखाते हैं आपको इंशाअल्लाह। बहुत ज़बरदस्त किस्म का ये नुस्खा है। लाइट चली गई है तो साथ में हमने अपनी टार्च ऑन कर ली है। अभी हम इसमें जो पीसी थी मलट्ठी इसमें हम ऐड करने लगे हैं। ये बाबा जी अपने हाथों से बरकत हाथों से ऐड करेंगे। अभी लाइट नहीं तो कैमरे कर दें। ये देखिए जी जो ही ऐड किया तो साथ ही ना पानी ग्रीनिश कलर का होने लगा है। देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त ये मलट्ठी है। वैसे भी कहते हैं गले के लिए मलट्ठी बहुत अच्छी चीज़ है। इसकी आपकी आवाज़ जो है ना क्लियर हो जाती है साफ़ हो जाती है। खराश वगैरह दिशा बलगम किसी किस्म की कोई खांसी हो आपको ख़त्म हो जाती है। कीमत होता है कि आपको खांसी लगती है तो आप खांस के आपका बुरा हाल हो जाता है। नाज़म के दर क्या जी नाज़म आ रहा जी वो आपको कोई चम्मच बयान नजर आ रहा चम्मच त्यारी एक बारी पी लो। अच्छा दो चम्मच दो सुबह दो शाम बड़ा इसमें असर होना है। ये देखो जी काढ़ा बड़ा ज़बरदस्त किस्म का तैयार हो गया बताना। माशाल्लाह ये देखिए ये कलर आएगा ये कलर और तो एक बोतल मंगाओ कांच दी। अच्छा वो बड़ी बेहतर रहती ना फिर जरा ठंड होती तो उसने विच पासा जी। ठीक है हाँ तो फिर उस
मतलब रख लो, भावे फ्रिज च रखो, भावे बाहर रखो, जो कोई जरूरत नहीं। फिर- कलौंजी ने ना जी 2-4 दाने तुसी मतलब जिसले पीसो ना 1 चम्मच जी ते जी 2-3 मतलब देखो कलौंजी नमोज पा के न तो 2 चम्मच पी लो, जी जी बिल्कुल। जेड़े के इसे बंद कर दो जी। उनके मेरे हाथ बहुत ये जी अभी हम बंद करने लगे हैं जी। ये इसका फ्लेम हमने ऑफ कर दिया, बिल्कुल ही ऑफ हो गया। इसे अभी नॉर्मल टेम्परेचर पर लेके आएंगे। बहुत जबरदस्त काढ़ा बना। जबरदस्त ये बबल जी के साथ मिल जुल काढ़ा, काढ़ा बोलते हैं, काढ़ा वो डाला। और ये बकाया ये जो बच गई है ये दोबारा इस्तेमाल में आ गई, ज़बरदस्त। अभी हम बॉटल में डालेंगे। तो अल्लाह हाफिज़।